दोस्तों हुण प्रोग्राम विच शामिल होण जा रहे हैं किन शर्मा जी जो कि टोरंटो के निवासी हैं। वो स्किज़ोफ्रेनिया की बीमारी और अंग दान करने बारे कम्यूनिटी विच अवेयरनेस लियाउण लई काम कर रहे हैं। किन शर्मा जी का पुत्र विशाल शर्मा जो 18 साल की उम्र का सी स्किज़ोफ्रेनिया की बीमारी का शिकार हो गया सी। ये बीमारी एक मैंटल डिसऑर्डर की बीमारी है जिस विच इंसान का एबनॉर्मल सोशल बिहेवियर हो जाता है और असलियत की है ये पछाननी बंद कर देता है। इस बीमारी अधीन विशाल शर्मा ने आत्महत्या कर ली सी। तद किरण शर्मा ने अपने पुत्र के अंग दान कर दिते और वह आज कम्यूनिटी विच स्किज़ोफ्रेनिया दी अते अंग दान करने बारे अवेयरनेस लियाउण लई काम कर रहे हैं। जी आनु किरण शर्मा जी अज दे प्रोग्राम च थैंक यू कमलजीत जी, बहुत अच्छा लग्या इत्थे आके। थैंक यू किरण शर्मा जी, सब तो पहला तो तुसीं सानूं दस्सो कि तुहाडे लड़के की मौत किवें होई सी। ਕਮਲਜੀਤ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਤੁਸੀਂ। ਮੇਰੇ ਬੇਟਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਵਿਸ਼ਾਲ ਸ਼ਰਮਾ, ਹਾਂਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਸਕਿਜ਼ੋਫਰੇਨੀਆ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਸਕਿਜ਼ੋਫਰੇਨੀਆ ਇਜ਼ ਅ ਮੈਂਟਲ ਇਲਨੈਸ। ਇਹਦੇ ਸਿੰਪਟਮ ਕੀ ਹੈਗੇ ਜੀ? ਕਮਲਜੀਤ ਜੀ, ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਸਿੰਪਟਮ ਹਰੇਕ ਜਾਣੇ ਦੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਇਟਸ ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀ, ਫੀਅਰ, ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ, ਬਿਲਕੁਲ ਹਰੇਕ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ 'ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਿੰਪਟਮਸ ਹੋ ਰਹੇ ਆ। ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦੀ ਕੋਈ ਏਜ ਲਿਮਿਟ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਤੋਂ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਤੱਕ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ? ਜੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ, ਪਰ ਸੁਣਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮਿਲਿਆ ਕਿ ਮੈਡੀਕਲ ਰੈਕਰਡਸ 'ਤੇ ਕਿ ਯੂਜਲੀ ਬੱਚੇ ਲਾਈਕ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਲੜਕਿਆਂ ਨੂੰ 18, 21 ਐਂਡ ਓਵਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਹੈਗਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਬੋਇਜ਼, ਇਟਸ 18 ਐਂਡ ਓਵਰ, ਐਂਡ ਦੈਟਸ ਵੈਨ ਇਟ ਸਟ੍ਰਾਈਕਡ ਮਾਈ ਸਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਦੇ ਅਧੀਨ ਸੁਸਾਈਡ ਕਰ ਲਿਆ? ਜੀ ਜੀ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਇਹ ਇਸ ਨੂੰ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਇਲਾਜ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜੀ? ਕਮਲਜੀਤ ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਫੈਮਿਲੀ ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗਈ ਸੀ, ਔਰ ਫੈਮਿਲੀ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਉਹਦੀ ਦੇਖ ਕੇ, ਉਹਦੇ ਸਿੰਪਟਮਸ ਦੇਖ ਕੇ, ਜੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲੱਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਈਕੈਟ੍ਰਿਕ ਦੇ ਕੋਲ ਭੇਜਿਆ, ਔਰ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਸਾਈਕੈਟ੍ਰਿਕ ਦੇ ਕੋਲ ਵਿਦ ਇਨ 6 ਮੰਥਸ ਅਸੀਂ ਆਈ ਵੁੱਡ ਸੇ ਕਿ ਐਵਰੀ ਮੰਥ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਸੀ ਉਹਨੂੰ, ਔਰ ਸਾਈਕੈਟ੍ਰਿਕ ਨੇ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈਂਡਲ ਕੀਤਾ ਉਸਨੂੰ, ਔਰ ਉਹਨੇ ਦਵਾਈ ਦਿੱਤੀ, ਪਰ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਦਵਾਈਆਂ ਤੋਂ ਡਰਦਾ ਸੀ ਔਰ ਉਹ ਦਵਾਈ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਖਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਕੁਛ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜੇ ਇਸ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਦੀ ਦਵਾਈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਖਾਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਅਤੇ ਜਦਕਿ ਅਸੀਂ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸ਼ੂਗਰ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈਗੀ ਆ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ 'ਚ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੈਗੀ ਆ, ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਦਵਾਈ ਖਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਬਿਲਕੁਲ, ਦਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ ਦਵਾਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਠੀਕ ਕਰਦੀ ਆ ਤਾਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਲਈ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਫੂਡ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਲੈਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਉਹ ਦਵਾਈ ਖਾਣ ਨਾਲ ਨੋਰਮਲ ਲਾਈਫ ਜੀ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਿਰਨ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ, ਦੇਖਣ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕ ਸਕਿਜ਼ੋਫਰੇਨੀਆ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਜਾਂ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਟਿਗਮਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੈਂਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪਣੀ ਬਿਮਾਰੀ ਬਾਰੇ ਦੱਸਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਕੇ ਸੰਬੰਧੀਆਂ ਜਾਂ ਨਜ਼ਦੀਕੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸਣ ਤੋਂ ਝਿਜਕਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਤੁਹਾਡਾ ਇਸ ਬਾਰੇ ਕੀ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰਿਹਾ ਜੀ? ਜੀ, ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਕਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਲੋਕ ਡਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਮੈਂ ਇਹ ਹੀ ਐਮਫੇਸਾਈਜ਼ ਕਰਾਂਗੀ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਰਹੇ ਹੋ, ਆਪਣੇ ਕਲੋਜ਼ੈਸਟ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਂਬਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਅਗਰ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਂਬਰ ਤੋਂ ਹੈਲਪ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਜਾਓ, ਔਰ ਡਾਕਟਰ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈਲਪ ਕਰੇਗਾ, ਅਗਰ ਦਵਾਈ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਦਵਾਈ ਦੇਣਗੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਾਈਡੈਂਸ, ਕੌਂਸਲਿੰਗ ਜੋ ਵੀ ਹੋ ਉਹ ਹੈਲਪ ਮਿਲੇਗੀ। ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦੀ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਲਈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ? ਜੀ ਕਮਲਜੀਤ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਸਕਿਜ਼ੋਫਰੇਨੀਆ ਸੁਸਾਇਟੀ ਆਫ ਅੰਟਾਰੀਓ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇੱਕ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਂਬਰ ਦੀ ਸਕਿਜ਼ੋਫਰੇਨੀਆ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹਰ ਸਾਲ ਵਾਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, 5 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਸਾਨੂੰ ਸਕਿਜ਼ੋਫਰੇਨੀਆ ਔਰ ਸੁਸਾਇਟੀ ਆਫ ਅੰਟਾਰੀਓ ਦੇ ਨਾਲ ਵਾਕ ਕਰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਫੰਡ ਰੇਜ਼ ਕਰਦੇ। ਫੰਡ ਰੇਜ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਫੰਡ ਰੇਜ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੋਰ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਮੌਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅੰਗ ਆ ਉਹ ਡੋਨੇਟ ਕਰ ਦੇਣੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਅੰਗ ਉਹਦੇ ਡੋਨੇਟ ਕੀਤੇ ਗਏ?
कमल जीत जी, असी बहुत हार्ड डिसीजन सी मेरे लिए, क्योंकि जदों बेटे जान तो बाद मैनू एक क्वेश्चन पूछा गया तो मैं सोचती सी कि बहुत हार्ड है, पर मेरी बेटी ने, मेरी फैमिली ने मैनू बहुत सपोर्ट किया और मैं वो डॉक्यूमेंट साइन कर दिता। और अज मैं थानू दसी हाँ कि सब तो खुश मैं हाँ कि मैं ये जरा डॉक्यूमेंट साइन किया सी। असी अपने बेटे दे किडनीज एंड लिवर डोनेट किया और अज चार जड़े ह्यूमन बीइंग्स आ गए बिल्कुल हेल्दी हैप्पी लाइफ बिता रहे हैं। जे किसी ने अंग डोनेट करने हो तो वह कितने कोई वैबसाइट है जां कोई ऑफिस है जिथे जाके रजिस्टर्ड हो सकता जी? कमल जी जी मोस्टली तो आप इन टोरंटो और वैंकूवर एवरीवेयर आप जो आप ड्राइवर लाइसेंस अप्लाई करते हैं तो उत्थे अपने को क्वेश्चनर पूछा जाता है तो आप उत्थे ही भर सकते हैं। पर अगर लाइक स्पेशली अवर ओल्डर पीपल उत्थे नहीं करते जो ड्राइव नहीं करते giftoflife.ca ते जाके असी ऑर्गन डोनेशन की कॉन्सेंट दे सकते हैं और उत्थे आप पिक एंड चूज कर सकते हैं कि आप केड़े ऑर्गन डोनेट करने हैगे आ। डिप्रेशन की बीमारी लिए एक तो दवाई खानी पैंदी हैगी है और दूसरा फैमिली सपोर्ट और तीसरा कहिंदे आ कि मेडिटेशन का भी डिप्रेशन की बीमारी नूं कोई फर्क पैंदा हैगा? बहुत ज़्यादा पैंदा है और मैं अपना परसनल एक्सपीरियंस तुहानूं इह कि विशाल दे जाण तों बाद मैं खुद इन्नी कि डाउन हो गई सी कि मैनूं लगदा सी कि मैं भी चले जावांगी, पर मेडिटेशन एंड फैमिली सपोर्ट रियली हेल्प्ड मी। फैमिली मेंबर ना गल करनी चाहिए या कोई भी होवे रिश्तेदार ना गल करनी चाहिए जिथों भी जाने के हेल्प मिलदी फैमिली मेंबर्स को लेनी चाहिए है जी बिल्कुल। और अपन नु कदी भी ए नहीं अपनी कम्युनिटी विच है कि मैं नहीं दसना है नो की कहेंगे नो कदी भी ए सोचते ना लगे ना चलो हमेशा ये सोचो कि कोई गल नहीं क्योंकि अगर मैनू ये बंदा मैनू सुनदा नहीं गा असी दूसरे नाल गल कर सकते हैं। अपने लोग जिहड़े हैगे आप जदों भी कोई अपना फैमिली मैंबर बीमार हुंदा आप इन्नी प्रे करते हैं आप मंदिर जाने गुरुद्वारे जाने पाठ सीखते हैं अपने डिपेंड करता कि कि कम्यूनिटी में बिलोंग करते हैं हिंदू सिख कम्यूनिटी हैगे तो आप सारे हैं पर अपनी अपनी सबनों आप मनते हैं उस तरीके आप अगर हैल्प करांगे कि आप ऑर्गन डोनेशन के भी अपना ध्यान देवांगे किसी होर नूं इस तरीके दे नाल ठीक कर देंगे तो इस तों वड्डा कोई गिफ्ट हो ही नहीं सकता। अखीर ते साडे दर्शकां नूं अंग दान करन वास्ते की कहना चाहोगे? मैं यही कहांगी कि जरूर तुसी इहदे लई साइन अप करो अपनी फैमिली नाल बैठ के गल करो क्योंकि आपां जाणिआ ना सब ने आ इस दुनिया नूं आपां छोड़ना पर अपने जान तो बाद कोई अपने करके खुश रहेगा उस तो वड्डी कोई खुशी नहीं है। कहिंदी जे किसे दे फैमिली दे विच किसे नूं डिप्रेशन दी बीमारी है जी तां उह मोरल सपोर्ट लई तुहाडे तों कोई सलाह लैणी चाहुंदा होवे ते तुसी साढ़े दर्शकों को फोन नंबर दे सकते अपना? चल बिल्कुल कमल जी जी क्योंकि मैं खुद मैं तो हमेशा ही हेल्प करने लिए बहुत अगे रहनी हाँ और अपनी कम्यूनिटी के मैं वैसे भी काफ़ी सालों तो हेल्प कर रही हाँ मैं लाइफ इंश्योरेंस का बिजनेस कर रही हाँ और मेरा बिजनेस इसे लिए है कि मैं अपनी कम्यूनिटी नाल बहुत जुड़ी हुई हाँ और मेरा नंबर तो बिल्कुल सबनों शायद पता ही होगा पर फिर भी मैं थानू जरूर देना चाहवागी मोरल सपोर्ट। हाँ बिल्कुल थानू जी थानू डॉक्टरी सपोर्ट चाहिए वो तो डॉक्टर को ही जाना पैना अपनी कम्यूनिटी नू पर मॉरल सपोर्ट ले ले मैं बिल्कुल फोन कर सकते हैं मेरा नंबर है 647-274-6004। थैंक यू किरण जी साढ़े दर्शकों इन्नी जानकारी साझी कर ली। थैंक यू जरूर मैंने फोन कर सत श्री अकाल जी। अपने पेरेंट्स ग्रैंड पेरेंट्स की सुपरविजन इंश्योरेंस ले ली सानू सेवा का मौका दियो असी पंजाब इंश्योरेंस तो सारी इंश्योरेंस कंपनियां नाल डील करते हैं मैं संदीप आहूजा तुहानू घट पैसे च वधिया इंश्योरेंस लैण च तुहाडी हैल्प कर सकदा जे तुसी कोई भी नवी सुपरविजन इंश्योरेंस करानी होए या रिन्यूअल कराना होए असी वादा करते हैं तुहानू बहुत वधिया इंश्योरेंस लैके देवांगे ते घट पैसों विच। पंजाब इंश्योरेंस तुहाडे सुपणियां नू साकार करे एक भरोसेमंद इंश्योरेंस प्लान दे नाल। आज द सरप्राइज वेकन तो बाद पूरी दुनिया नू असली प्यार दा पता चल जाएगा। असली प्यार यानी फाइबरटेक क्वालिटी प्रोडक्ट्स बेहतरीन डिजाइंस। की गल है आज फाइबरटेक तो किचन सिंक कर लेके जाना है या फिर सपने देखी जाने हैं? Fibertech Distributors serves all across North America. 604-507-2199 fibertechbc.ca। छोटिया वड्डिया फलास ने कर दे तली ते चाबी धर दे लैनी वैन कारगो
Motors, 12375 King George Highway, Surrey. Call 580-7755. Harry Motors. Triple A Auto Body. अपने प्रांत दी बर्नवी विच वन ऑफ द बिगेस्ट आईसीबीसी ऑथराइज्ड ऑटो बॉडी शॉप जिन्हां कोल एक्सप्रेस वैले सर्विस तो अलावा एक्सपीरियंस अते सर्टिफाइड टेक्नीशियंस भी हैं ते बिना शक हाईटेक कंप्यूटराइज्ड पेंट शॉप बूथ दी भी फैसिलिटी हैगी तुहाडे सारी जरूरतां लई जिवें डेंटिंग पेंटिंग या कोलिजन सर्विसेज लई फोन करो हरमेश शर्मा 604-299-1054 दे कैन हैंडल आईसीबीसी क्लेम एंड इंस्पेक्शन इंडिपेंडेंटली राजपाल